नमस्कार साथियों, मैं विवेक उत्तर प्रदेश प्रयागराज से बीकेपी ब्लॉग्स में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आप सभी लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा, आप लोग मेरी वीडियोस को इतना प्यार दे रहे हैं। इस वीडियो में बात करेंगे एसएससी सीएचएसएल 2018 की टाइपिंग टेस्ट के रिजल्ट के बारे में। कब आएगा टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट? एसएससी का जो टाइपिंग टेस्ट हुआ है उसको काफी समय हो चुका है, सीएचएसएल 2018 का। अभी तक कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, ना तो कोई रिजल्ट स्टेटस में इसका नेम आ रहा है। बस केवल ये पता है कि एसएससी सीएचएसएल 2018 का फाइनल रिजल्ट 30 जून 2021 को आएगा। तो कब आएगा इसके ऊपर कोई भी वीडियो भी नहीं डाल रहा कि कब आएगा सीएचएसएल का रिजल्ट, कब होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। चूंकि इसके पहले जो प्रक्रिया होती थी सीएचएसएल वाली, तो उसमें क्या होता था कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के साथ ही टाइपिंग होती थी। लेकिन एसएससी ने ये जानबूझकर ये चीजें की हैं कि ताकि और डिले किया जाए इस चीज को। और जानबूझकर तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन एक बात कह रहे हैं, ऐसा हमें लगता है, जो ऐसा मेरा पर्सनल मानना है कि शायद ऐसा हो सकता है। लेकिन एक दो पहलू हैं। एक पहलू तो ये है कि ऐसा भी मान सकते हैं कि मान लो कई ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका टाइपिंग नहीं निकल पाता है, तो उनकी भी डीवी होती है। तो इस चीज को स्किप करने के लिए कि कम लोग डीवी में हों, इसीलिए सीएचएसएल 2018 में टाइपिंग टेस्ट के बाद डीवी के लिए आना है। तो इसका कब आएगा सीएचएसएल 2018 की टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट, क्या किसी को कोई जानकारी है? तो इसके बारे में आप एक बात जान लीजिए कि जब भी टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट आएगा, एक्सपेक्टेड क्या हो सकता है, कब आने की संभावना है। तो पहली बात तो ये जान लीजिए कि लगभग 30 जून को रिजल्ट होना है। उसके 45 दिन पहले आपका डीवी की लास्ट डेट होगी। तो यानी डीवी लगभग 10 दिन तक तो चलेगा ही चलेगा इसका, या 5 दिन, जितने भी दिन चले, 2-4 दिन तो चलेगा ही चलेगा इसका डीवी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। जब एमटीएस का इतने दिन चला था, तो ऐसे इसका भी चलेगा। तो अगर इसका डीवी जो एक्सपेक्टेड माना जा रहा है कि कब इसका रिजल्ट आ सकता है, तो पहले तो आप 45 दिन कम करें 30 जून से, तो मई, लगभग 15 मई। तो 15 मई तक आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा। यानी 1 मई से 15 मई के बीच में आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लगभग 20 दिन पहले तक रिजल्ट आने की संभावना है। यानी आपका जो रिजल्ट आएगा वो अप्रैल के फर्स्ट वीक तक आने की पूरी संभावना है। मार्च में रिजल्ट आने की कोई संभावना नहीं। लगभग 10 अप्रैल के पहले आपका इसका रिजल्ट आ जाएगा, ये जहां तक मानना है। और अभी तक कोई ऑफिशियली है नहीं। अगर आपको ये चीजें पसंद आई, मेरी इस जानकारी को अच्छी लगी, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और आपको इस एसएससी से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए हो तो इस चैनल को फॉलो कर लें। मैं जो भी न्यूज रहती है मैं उसको अपडेट करता रहता हूँ। आज के लिए सिर्फ इतना ही। मिलते हैं कल फिर किसी वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।